بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم. عزیز طلبہ، اللہ تعالیٰ کچھ میرے اور آپ کے کام کی باتیں کہلوا دے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت پاک میں ہمارے مقصد زندگی اور مقصد حیات کو بیان فرمایا ہے کہ انسانوں کو کیوں پیدا کیا. پیدائش کا مقصد کیا ہے؟ کہ صرف چکر مار کے دنیا میں واپس اوپر چلے آئیں؟ کلو اشربو کرو اور سیرو فل ارد کر لو اور آ جاؤ ہمارے پاس. فرمایا کہ نہیں، مقصد حیات اللہ کی عبادت ہے. جب کوئی چیز بھی اپنے مقصد کو چھوڑ دیتی ہے اور بھول جاتی ہے تو پھر اس چیز کا جو وہ چیز کا پاور ختم ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر یہ بلب ہے، بلب کے بنانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہمارے اندھیرے کو اجالے سے تبدیل کر دے. جس دن یہ شارٹ ہو جائے گا، روشنی دینا بند کر دے گا، اس دن اوپر سے اٹھا کر نیچے ڈسٹ بین میں کچرے کا جو ڈبہ رکھا ہوا ہے اس میں اس کو پھینک دیا جائے گا. اور کچھ بچے اسے لے جائیں گے دیوار کے اوپر مار کے پھوڑ کر پرخچے اڑا دیں گے اور تالیاں بجا دیں گے. اور اگر کوئی ان کی طرف سے ان کو بولے یا روکے تو وہ بولنے والوں کی بات پر کان نہ دھرتے ہوئے ان کا مذاق اڑائیں گے، تالیاں بجائیں گے. تو کچھ نام کے عقل مند لوگ ان کو روکیں گے کہ آپ میں عقل ہے یا نہیں جو آپ بچوں کے ساتھ منہ لگتے ہیں. ان توڑنے اور پھوڑنے والوں سے یہ پوچھا جائے کہ پیارو، تم کو کیا ملا ہے اس بلب کے پرخچے اڑانے میں؟ وہ کہیں گے کچھ ملے یا نہ ملے، بس یہ پھوٹا ہے اور یہ ٹوٹا ہے اور اس کے پرخچے اڑے ہیں، ہمیں بڑا مزہ آیا. اس وقت ہمارا حال پوری دنیا میں یہی ہے. ہم جس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے تھے، مقصد ایک تو فرمایا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہیں فرمایا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. اللہ تعالیٰ نے یہی کہ ہم اپنے آپ کو راہ راست کے اوپر رکھے اور اسی کی دعوت دنیا کی دوسری قوموں تک پہنچائے. جب ہم نے اپنے مقصد کو چھوڑ دیا تو ہم بھی شارٹ بلب کی طرح ہو گئے. اگرچہ ہماری تعداد نظر بھی آتی ہے لیکن پھر بھی سمندر کے جھاگ کی طرح. اور جیسے بچوں نے اٹھا کر پٹخائیں اور پھوڑا اور توڑا ہے، دنیا کی اقوام جو ذلیل ہیں، جن کو قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ،
एक ऐसी कौम वो हमारे लिए प्लान करती है और हमारे लिए तरह तरह के प्रोग्राम तैयार करती है और दुनिया वाले उस प्रोग्राम पर अमल करके हमें सफ़े हस्ती से मिटाने और सफ़े हस्ती से हमारे परचे उड़ाने के प्रोग्राम तैयार कर लिए। ये वैसे ही नहीं हो रहा है, जो कुछ हो रहा है ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अईदी नास, लोगों के करतूत की वजह से, अपने हाथों की कमाई की वजह से बर और बहर में यह फसाद फैल पड़ा है। फसाद क्या है, उसकी तफसीर में जाए तो बहुत वक्त निकल जाएगा, बस मुख्तसर तर्जमा ये कि हर एतबार से हर लाइन के अंदर बिगाड़ का पैदा हो जाना, और जिसको हम समझ सकते हैं खास करके हमारे साथ, हमारे जिस्मों के साथ, हमारी कौम के साथ जो सुलूक किया जा रहा दुनिया में, और पूछें अगर उन लोगों को कि क्या मिल रहा आखिरकार, हमारे खून को पानी से भी ज्यादा बेवकात और बेकीमत करके तुमने रखा है और हमारे परखचे उड़ रहे हैं, तुम्हें क्या हाथ आ रहा है, क्या तुम्हें कुछ मिल भी रहा है हमारी जानों के बजाय बदल। वही जवाब देंगे कि मिले या ना मिले, कुछ हासिल हो या ना हो, बस तुम्हारे परखचे उड़े यही हमारा बेनिफिट और नफा है। इसलिए मुझे और आपको, हम तमाम को अपने मकसद हयात को समझना होगा। अगर हम इसी तरीके से बेराह रवि इख्तियार करते रहे और इसी तरीके से हम चलते रहे तो फिर चाहे कितनी दुआएं मांग ले, हमारी जबानें खींच जाए, लेकिन कुछ मिलने वाला नहीं है। अजीज तलबा, ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी ज्यादा बन जाती है, इसलिए कि हम नूरे नबूवत और हम उलूमे नबूवत के साथ मुंसलिक हैं। हमें यह समझाया जा रहा है, हमें यह पढ़ाया जा रहा है, हमें अपनी जिंदगी के मकसद को समझकर बहुत हो गया, अब इससे ज्यादा देर करने की जरूरत नहीं है, अब इंतजार की कोई जरूरत नहीं है। इंतजार करते करते हम लोग आज यहां तक पहुंच गए कि किसी जगह भी हम अमन आमान और इत्मीनान और चैन और सुकून के साथ नहीं है। हमें अपनी जिंदगी को समझना पड़ेगा कि कितनी कीमती जिंदगी है, कितना बड़ा अतिया है अल्लाह तबारक ताला का, कितना बड़ा इनाम है, और उसी जिंदगी के मकासिद को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया है। आज हमारे यहां जो उन्वान था वह आदाब मुआशरत, हमारी मुआशरत, हमारी जिंदगी कैसे गुजरे। कुरान सुन्नत में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने और हक ताला शानहू ने हमें उसके उसूल और आदाब बयान किए, कदम कदम पर हमारी रहनुमाई की है। इसी को कहा गया लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाही उस्वतुन हसना, मुआशरत को संवारने के लिए, जिंदगी को संवारने के लिए, मकसद हयात को समझने के लिए हमें उस्वा और नमूना बनाना होगा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी को। उससे बेहतरीन कोई आइडियल नहीं हो सकता, उससे बेहतरीन कोई उस्वा और नमूना नहीं हो सकता। खिलाफ पैगंबर कसे रह गुजित के हरगिज बमंजिल ना खाहद रसीद, पैगंबर के तरीके के खिलाफ चले और कोई ये समझे कि मैं मकसद को हासिल कर लूंगा, कभी भी वो राह रास पर नहीं हो सकता, वो कामयाब नहीं हो सकता, वो जिंदगी के मकसद को कभी भी हासिल नहीं कर सकता। इसलिए मुझे और आपको हर मामले में पैदाइश से लेकर के आखिर तक जिस शरीयत ने एक एक बात की तरफ तवज्जो दिलाई है, हमें उसकी तरफ ध्यान देना होगा। हमें अपना उस्वा बालों से लेकर के चाल तक और हाल से लेकर के काल तक हमें अपने आप को सिपुर्द कर देना होगा। प्यारो, हमारे घरों में आपने देखा है कि तरह तरह के मशीन होते हैं, बड़े पैसे देकर वो मशीन को खरीद कर लाते हैं,
लेकिन मैं और आप उसको अपनी मर्जी से नहीं चला सकते जब तक कि वो कंपनी का एक बंदा आता है, एक इंसान और एक आदमी हमारे घरों पर आता है और मशीन कैसे चलाया जाए वो पूरा करके बताता है। अदना कपड़े धोने का मशीन भी ले लिया जाए तो ये नहीं कि हमने पैसे दे दिए हमारा हो गया हम इसको जैसे चाहे वैसे चला दें, नहीं, इंतजार करना पड़ेगा, चाहे वो दो दिन बाद आए चाहे तीन दिन बाद आए, वो बताएगा इतना पानी भरा जाए, इतना साबुन का पाउडर डाला जाए, इतनी देर चलाना होगा, नरम कपड़े हैवी कपड़े भारी कपड़े उनके अंदर इसको कैसे चलाना होगा। अगर हमने उसकी मर्जी का ख्याल नहीं किया, उसके बताए हुए तरीके के मुताबिक नहीं चलाया, तो फिर वो गंदे और मैले कपड़े डालने का डिब्बा बनकर रह जाएगा, एक दिन हमारे पैसे जाए हो जाएंगे। तो ये जिंदगी मेरी और आपकी जो है ना, ये अमानत है परवरदिगार आलम की, अल्लाह की दीवी अमानत है, मैं और आप इसके गुजारने में आजाद नहीं है, हम लोग आजाद नहीं है, हमें माननी होगी अल्लाह की, हमें माननी होगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की, कुरान और सुन्नत की मानेंगे तब जाकर जिंदगी जिंदगी कहलाई जाएगी। और फिर जब इंसान अपनी जिंदगी अल्लाह की मर्जी के मुताबिक चलाता है, अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारता है, तो फिर मलाइका भी इसके ऊपर रश्क करते हैं, मलाइका से दो कदम ये आगे चला जाता है। जब ये बंदा फिर वुजू करता है तो इसके बदन से निकलने वाले पानी को लेने के लिए मलाइका आगे बढ़ते हैं कि मेरे बदन पे ये छींटे पड़ जाए, इंसान का ये मकाम हो जाता है। लेकिन जब ये गिरता है आजाद जिंदगी गुजारता है तो फिर क्या हो जाया करता है, फिर तो जनाबे वाला कुरान कहता है उलाई का कल अनआम बल हुम अवल। कुरान ने क्या सख्त लफ्ज इस्तेमाल किए कि ये जानवरों की तरह हैं बल्कि उससे भी ज्यादा गिरे हुए लोग हैं, कि जानवर भी अपने मकसद हयात को समझाएं कि मेरे मकसद क्या है, खाना पीना और बच्चे पैदा करना, अपनी नस्ल को बढ़ाना। फिर हम में और जानवर में फर्क क्या है कि हम भी यही मकसद किए हुए कि खाएं पिए और बच्चे पैदा करें, लेकिन जानवर तो इसमें भी दो कदम आता है कि खाता है पीता और बच्चे खूब ज्यादा पैदा करता है, इंसान तो कम बगत हम दो और हमारे दो पर आके रह गया है, वो तो इसमें भी कमजोर हो गया। इला उलाई का कलन आम बल हूं मजल, उससे भी ज्यादा गिर गए हैं प्यारो। मेरी बात समझ में आ रही है आपको, मतलब ये है कि हमें अपनी मुआशरत अपनी जिंदगी गुजारनी पड़ेगी, अपना नमूना बनाना पड़ेगा, अपना उस्वा बनाना पड़ेगा जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को, तभी जाकर हम कामयाब हो सकते हैं, वरना किसी मोड़ पर कामयाबी नहीं होगी, वरना तो फिर हालात का इंतजार कीजिए। अल्लाह ताला ने पिछली कौमों के हालात को पढ़िए कि जब उन्होंने अपने नबी के उस्वे के खिलाफ चले, मजाक उड़ाया, कभी कभी तो हम जबान काल से मजाक उड़ाते हैं लेकिन हम हद में रहते हैं, कभी जबान काल से नहीं जबान हाल से हम लोग मजाक उड़ा लेते हैं। सुन्नत के खिलाफ नबी के तरीके के खिलाफ चले, ये जबान हाल से गोया अलल ऐलान मजाक और बगावत हो रही है। हमने हजरत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब लाजपुरी नवर अल्लाह मरकदऊ ने एक अजीब बात बयान फरमाई कि भाई मस्जिदों में टोपी रखना जायज नहीं, जो मस्जिदों में टोपियां रखते हैं ना जायज नहीं, कहा सवाब का काम समझते हो, नहीं कहा ये गुनाह का काम है। अब आप कहेंगे टोपी तो सुन्नत है और जनाबे वाला उसको रखने को कैसे गुनाह कहा जाए, कहा वजह उसकी यह है कि टोपी हमेशा इस्तेमाल किए नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, चाहे सफर में हो चाहे हजर में, आप मस्जिद में रखकर वो सुन्नत के खिलाफ जो चल रहे हैं, खुले सर जो फिर रहे हैं, बगावत जो कर रहे हैं, वो बागी है, सुन्नत के बागी है, आप उनका ताउन कर रहे हैं। और कुरान कह रहा है ताउनु अलल बिर्र व तक्वा वला ताउनु अलल इस्मि वल उदवान,
तो ये सुन्नत के खिलाफ जो टोपियां सर खुला रख के चल रहे हैं, कहा ये सुन्नत के बागी है, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बागी है। और प्यारो, कोई बागी बन जाए तो फिर उसकी सजा क्या हुआ करती है? बागी की सजा तो दुनिया के मुल्कों के अंदर भी कत्ल है। जब हम सुन्नत के बागी बने, जिंदगी के गुजारने में हम जब बागी बने, तो फिर हमारे साथ जो दुनिया में हो रहा है यकीनन वो एक सजा के तौर पर हो रहा है। मुझे और आपको तौबा करनी होगी, माफी मांगनी होगी, अपने आप को वापस लौटा कर आना पड़ेगा। जब तक मकसद हयात को नहीं समझेंगे हम कामयाब नहीं हो सकते। अल्लाह हमें मरने से पहले पहले मकसद हयात को समझा दे और उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखरु दावाना।